हाय दोस्तों, नमस्ते। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज हमारे पूरे देश में लॉकडाउन लग चुका है। लॉकडाउन का घोषणा हो चुका है और आज लॉकडाउन का 5वां या 6वां दिन है और इसको सब लोग पालन कर रहा है। मैं भी पालन कर रहा हूँ, आपको भी पालन करना चाहिए, हम सबको पालन करना चाहिए, क्योंकि इसके अलावा हमारे पास अभी कोई तरीका नहीं है इस महामारी से बचने के लिए। इस कोरोना वायरस के महामारी से बचने के लिए, संक्रमण से बचने के लिए हमारे पास और कोई साधन, तरीका, उपाय नहीं है और इसको सभी लोग पालन कर रहे हैं। कुछ लोग जो है अपने मजबूरी बस इसको नहीं पालन कर रहे हैं, उसको भी सरकार मदद कर रही है और कुछ लोग तो ऐसे ही निकल रहे हैं। तो उन लोगों के साथ प्रशासन जो है सख्ती से निपट रही है। और जो हमारे जो दिहाड़ी मजदूर भाई बहन है, जो आप भी देख रहे हैं टीवी में, जो अपने घर, अपने गांव की तरफ पलायन कर रहे हैं, ये मजदूर भाई बहन, बहुत देखकर पीड़ा हो रही है, बहुत दुख हो रहा है। छोटे छोटे बच्चे को लेकर महिलाएं और पुरुष, ये भाई बहन जो हैं बड़े बड़े सामान लेकर, अपने जो सामान उनके जो थे लेकर पैदल निकल पड़े हैं। 700 किलोमीटर, हजार किलोमीटर ये पैदल अपने घर के लिए निकल चुके हैं। आप सोच सकते हैं कितना बड़ा ये दर्द है और मुसीबत है। इतना आसान नहीं है हजार किलोमीटर, 700 किलोमीटर पैदल चलना बिना खाए पिए। जो भी रास्ते में कहीं कहीं कुछ मिल जा रहा है, कोई एनजीओ वगैरह कोई संस्था है दे रहा है तो ठीक है, नहीं तो चल पड़े हैं मतलब अपने गांव की तरफ। इनको रोकने के लिए इनको मदद करने के लिए हमारे सरकार, राज्य सरकार हो गई, चाहे मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट हो गई, एनजीओ हो गया, गुरुद्वारा हो गया, कुछ सोशल संस्थाएं हो गई, सामाजिक संस्थाएं, वो लोग मदद कर रही है। लेकिन बेचारे ये डर चुके हैं, मतलब इनके माइंड में ये बैठ चुका है कि हो ना हो ये लॉकडाउन जो है ये लंबा न खींच जाए 2-3 महीने के लिए, और इसके चलते ये अपने घर जाना ही मुनासिब समझ रहे हैं। और इसको मदद करने के लिए सब लोग कर रहा है अपने अपने तरीकों से, हर सरकार कर रही है। कुछ भाई बहन दिल्ली से बिहार यूपी के लिए जा रहे हैं, राजस्थान से बिहार यूपी के लिए जा रहे हैं, कुछ लोग मुंबई से बिहार यूपी के लिए जा रहे हैं, कुछ लोग बिहार से राजस्थान के लिए जा रहे हैं, कुछ लोग तेलंगाना से बेंगलोर के लिए आ रहे हैं। ये जितने दिहाड़ी मजदूर भाई बहन है जिनका जीवन यापन हर दिन के कमीनी, हर दिन के मजदूरी पर डिपेंड करता है, निर्भर करता है। आज पूरे चीज बंद हो चुका है, होटल से लेके इंडस्ट्रीज, फैक्ट्री, सब चीज बंद हो चुका है और ये बेचारे मुसीबत में है। इसीलिए ये अपने अपने घर की तरफ डर से जा रहे हैं। ये मैं वीडियो बना रहा हूं दोस्तों, ये वीडियो मैं बेजुबान जानवरों के लिए, पक्षियों के लिए बना रहा हूं, क्योंकि ये दिहाड़ी मजदूर भाई बहन है, इनको तो कुछ लोग मदद भी कर रहे हैं, सरकारें कर रही है, एनजीओ कर रहा है, हम आप भी कर रहे हैं, गुरुद्वारा कर रहा है, पुलिस प्रशासन कर रहा है। लेकिन ये जो बेजुबान जानवर है इनको कौन मदद करेगा, ये किससे बोलेंगे। इसके लिए हम आपसे निवेदन करते हैं कि आप लोग हो सके तो इन लोगों को मदद कीजिए, जितना भी हो सके आप लोगों से। आप लोग जहां भी अपने घर से बाहर निकलते हैं कुछ काम के लिए, सुबह में दूध सब्जी के लिए, और आपको मालूम भी है कि आपके आसपास जो है कुछ आवारा जानवर, कुछ बेजुबान जानवर जैसे गाय हो गया, कुत्ते हो गए, बंदर हो गए, कबूतर हो गए, ये सब पक्षी जो हो गई, इनको मदद कीजिए। ये आपकी तरफ देख रहे हैं, हमारे तरफ देख रहे हैं, ये बोल नहीं सकते हैं, इनका भाषा हम लोग समझ नहीं सकते हैं। और मैंने भी इसमें अपना काम शुरू कर दिया, प्रयास शुरू कर दिया आज से ही। मैंने आज सुबह में ही मतलब अपने तरफ से जितना भी बन सका था, मैंने 7-8 कुत्तों को, मैंने ये बेजुबान जानवर को, कबूतर को दाना डाला था मैंने, और बिस्किट डाला था, बिस्किट दिया। और आपको मैं दिखा सकता हूँ कि मैंने आज जो है इन लोगों के जैसे बेजुबान जानवरों के लिए मैंने अपने तरफ से प्रयास करके 45 मिनट लाइन में लगकर 2 मीटर के फासला पर खड़े होकर
और जो ग्रोसरी के शॉप है वहाँ से मैंने जो अपने सामान लेने गए थे, इनके लिए भी कुछ लाया है। ये जो पार्ले जी का बिस्कुट था ये पूरा ख़त्म हो चुका था, यही लास्ट था, तो मैंने दूसरा कंपनी का लिया, क्योंकि अब जो ये जो सामान है बहुत कम आ रहे हैं मतलब। तो मैं और भी प्रयास करूँगा, कल भी जाऊँगा थोड़े देर के लिए, लेकिन मैंने प्रयास करना शुरू कर दिया जितना मेरे से हो सकेगा, चाहे हो सकता है। आप लोग भी प्रयास कीजिए, मैं आप लोगों से निवेदन कर रहा हूँ, आप लोग प्रयास कीजिए, और जो भी आपसे हो सके घर में जो भी आप बनाते हैं उसमें अगर कुछ बच जाए तो उनको दे दें, या तो बिस्किट है, ब्रेड है, कुछ दे दें, क्योंकि ये बेजुबान जानवर का जो खाने का जो साधन था, सोर्स था, पूरी तरह से बंद हो चुका है। क्योंकि आपको भी मालूम है कि अगर 2 से 3 किलोमीटर में कम से कम 20 से 25 होटल मिल जाते हैं। आज वो पूरे होटल, रेस्टोरेंट, जो ठेला लगाते हैं, सब बंद हो चुका है। और ये बेचारे बेजुबान जानवर का खाने का सोर्स जो होटल वाले दे देते थे, खाने बच जाते थे, दे देते थे। हम लोग खाना खाने जाते थे होटल में, तो हम लोग के सामने भी कुछ कुत्ते वगैरह, बेजुबान जानवर, कबूतर आते थे, हम लोग भी कुछ फेंक देते थे, बिल्ली वगैरह आती थी, और कुछ हम लोग खाना खाते थे, वो खाना बच भी जाता था। वो खाना भी इन बिल्ली, कुत्ते, कबूतर, गाय, इन लोगों के लिए मतलब जाता था। आज वो सभी साधन बंद हो चुका है। तो मैं आप लोगों से निवेदन करता हूं, जो भी मेरा वीडियो को देख रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग कम से कम 1 न तो 2 ऐसे बेजुबान जानवर, कुत्ते, गाय, बिल्ली, कबूतर, पक्षी, ये सब लोगों को आप लोग बिस्किट, ब्रेड, चावल, जो भी हो सके मतलब आप लोगों से घर में ही अगर आप लोग कुछ बना सके, चाहे कुछ बच गया आपके घर में रात का खाना, इनके लिए आप दीजिए। और एक और बात, अपने घर के बाहर कुछ टूटे फूटे बर्तन में पानी रख दे, मतलब थोड़ा। ये बेजुबान जानवर बोल नहीं सकते हैं, ये आपके तरफ देख सकते हैं, आपसे मांग नहीं सकते हैं। इनको मदद करना है हम लोगों को। ये लॉकडाउन में हमें पूरा कोशिश करना है कि ऐसे जानवर मरे ना। मैंने तो शुरू कर दिया है, अब आपकी बारी है। सोचिए जरा कि मतलब हम नहीं मदद करेंगे तो फिर इनको कौन मदद करेगा, जरा सोचिए। जय हिंद, जय भारत।